ये क्या किया? ये क्या किया तुमने? हमको दवा पिला रही है। अरे यार तुम कितनी तेज हो। क्या कर रही हो? बहुत मजा आया। बहुत मजा आया। बहुत। तो क्या ये कैसे पी रही हो? ये तो पेट खांसी का सिरप है। तुम क्या करती? तुम हमें परेशान करती। ये तुमने क्या करा? ये देखो तुमने पूरा गिरा दिया है। अब कौन पोछेगा इसको? इसको कौन पोछेगा? हमें बताओ, इधर हमें बताओ, इसको कौन पोछेगा? हैं? कौन पोछेगा इसको? तो इसका क्या करें अब बताओ? इसका अब हम क्या करें? बहुत मजा आया। इसका हम क्या करें बताओ? ये जो तुमने ये गिराया है इसका क्या करें बताओ? जल्दी जल्दी बताओ। क्या करें इसका? इसका क्या करें बताओ? मम्मा पोछे इसको हम। तो तुम्हें कोई अफसोस नहीं है कि तुमने मम्मा का काम बढ़ा दिया है? अफसोस नहीं है? कुछ नहीं है? ठीक है ठीक है। क्या ये बताओ क्या किया है? ये तुमने क्या करा है? ये तुमने क्यों गिराया? अब बताओ, जब तुम्हें खांसी आएगी तो हमें क्या पिलाएंगे तुमको? बताओ। खांसी आ रही है इसलिए तुमने पिया है? इधर देखो, मेरी बात बताओ। खांसी आ रही है। अब तुम्हारे पापा से शिकायत करें? बोलो। हैं? पापा मारेंगे फिर तुम्हें? मारेंगे ना? ठीक ठीक, पापा से शिकायत कर दो। अच्छा इधर सॉरी बोलो, जल्दी सॉरी बोलो। हमें 5 बार सॉरी नहीं चाहिए तुम्हारा। तुम ये बस शैतानी ना किया करो। हमें तुम्हारा 5 बार सॉरी नहीं चाहिए। इधर देखो, इधर देखो, तुमने ये क्यों करा? तुम देख रही हो ना, मम्मा काम कर रही है, तुमने मम्मा का काम बढ़ा दिया। इधर देखो, क्यों क्यों बढ़ाया? सॉरी बोलो, सॉरी बोलो जल्दी। हाथ जोड़ के सॉरी बोलो, हाथ जोड़ के। नहीं नहीं, हमें ये वाला सॉरी नहीं चाहिए तुम्हारा। तुम बस शैतानी ना किया करो मेरे नाम। बहुत मजा आया।